हेलो दोस्तों, एक इलेक्ट्रॉन वर्ल्ड में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों यहाँ पर 3055 एम्पलीफायर रिपेयर होने के लिए आया है। तो मैंने दोस्तों पहले तो इसमें शॉर्टिंग थी और शॉर्टिंग की वीडियो दोस्तों आपको बाद में मिलेगी। तो सबसे पहले मैं आपको दोस्तों इसकी आवाज़ सुना देना चाहता हूँ कि यहाँ पर हमारी आवाज़ कैसी आ रही है इसमें बोर्ड में। वन साइड सही चल रही है पर वन साइड ख़राब आ रही है। अभी मैं आपको एक बार फॉल्ट दिखा देता हूँ। ठीक है दोस्तों, आपने देख लिया वन साइड हमारी कैसी आवाज़ आ रही है और दूसरी साइड दिखा देता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो ये दिक्कत है। तो आपने देख लिया होगा दोस्तों, वन साइड इसमें बिल्कुल अच्छी चल रही है और दूसरी साइड है वो हमारे दोस्तों बेकार है। तो हमें कैसे ठीक करना होगा, वीडियो को अंत तक देखना दोस्तों, तभी अच्छे समझ में आने वाली है। और मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कैसे कैसे दोस्तों ये रिपेयर की जाती है अगर ऐसी साइड में आवाज़ बेकार आ जाती है तो। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करना होगा इसके लिए मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों एक रजिस्टेंस रहती है, ये दो रजिस्टेंस रहती है, ये ग्रीन वाली। सबसे पहले तो दोस्तों इन्हें चेक करना होता है और फिर दोस्तों ट्रांजिस्टर। तो ट्रांजिस्टर पे से हम देख लेंगे यहाँ पर ट्रांजिस्टर तो यहाँ पर शॉर्ट तो नहीं है कोई सा। ठीक है, यहाँ पर ट्रांजिस्टर जो है रीडिंग सही आ रही है ओम्स में 603 और कुछ यहाँ पर भी सही है। ठीक है, 700 कुछ। अभी मैं एक बार सही से तरीके से लगा के दिखा देता हूँ। 610 यानी कि हमारे ट्रांजिस्टर ठीक है। जिस साइड दोस्तों हमारा दिक्कत है उसी साइड ठीक करनी है। ठीक है, और उसी साइड हमें वर्क करना है। तो फिलहाल दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना। अभी मैं दूसरी बार भी दिखा देता हूँ एक बार इसे रेजिस्टेंस को। रेजिस्टेंस चेक करनी है। रेजिस्टेंस में दोस्तों यहाँ पर वेव साउंड बोलना चाहिए। अब मैं एक बार और दिखा देता हूँ लगा के। ठीक है, अभी मीटर नहीं चल रहा हमारे यहाँ पर, सही तरीके से कर लेते हैं प्रोब को, क्योंकि ये डिजिटल मल्टीमीटर है तो इस वजह से तो दोस्तों थोड़ी दिक्कत कर रहा है। अभी फ़िलहाल मैं एक बार दिखा देता हूँ। अब सही चलने लग गया है, आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, ये सही है रेजिस्टेंस। दूसरी वाली चेक करते हैं, दूसरे वाले भी ठीक है, यानी कि दोनों रेजिस्टेंस जो है हमारे बिल्कुल ठीक है। अब हमारे दोस्तों क्या दिक्कत हो सकती है? ठीक है, अब मैं इसमें ये दिखा देता हूँ। ये जो छोटे वाले ट्रांजिस्टर होते हैं ये भी चेक करने होते हैं। पहले मैं आपको ये छोटे वाले ट्रांजिस्टर भी चेक करा देता हूँ कैसे कैसे करने हैं। फिलहाल इस वाली दिक्कत में वैसे दोस्तों रेजिस्टेंस ख़राब होती है, पर फिलहाल मैं ये ट्रांजिस्टर भी दिखा देता हूँ आपको कैसे चेक करने हैं। 998 वो 699, तो ये ठीक है। दूसरे वाला चेक करते हैं। ठीक है, दूसरे वाला आप देख लीजिए, ये वाला भी ठीक है। तो दोस्तों हमारे ये ट्रांजिस्टर तो ठीक है, पर फिर भी हमारी आवाज़ कुछ इस तरह से आ रही है। तो तीसरे वाले ट्रांजिस्टर और चेक कर लेते हैं। यहाँ पर आपको मैं दिखा देता हूँ, ये हमारा पीएनपी है। ठीक है दोस्तों, तो हमारी ये वाला ट्रांजिस्टर भी ठीक है। ये दूसरे वाला चेक कर लेते हैं। जिधर दोस्तों साइड ख़राब है उधर के सारे ट्रांजिस्टर चेक कर लेने हैं, और कोई प्रिंट तो नहीं फट रहा है और कोई रेजिस्टेंस तो नहीं हट रही है, वो चेक कर लेना है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ इसे कैसे कैसे चेक किया जाता है। सबसे पहले हमने दोस्तों आपको ट्रांजिस्टर चेक कराए, और ट्रांजिस्टर से पहले आपको रेजिस्टेंस और रेजिस्टेंस से बाद में ट्रांजिस्टर। तो फिलहाल दोस्तों हमें यहाँ पर कोई रेजिस्टेंस देखनी होगी, कोई हट तो नहीं रही है। ठीक है, उसकी लैग, क्योंकि कभी कभी ऐसा हो जाता है ज़्यादा पुरानी प्लेट हो जाती है तो उसमें से दोस्तों रेजिस्टेंस टूट जाती है। तो फिलहाल दोस्तों यहाँ पर हमें कोई रेजिस्टेंस चेक करनी है। अब मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पर एक रेजिस्टेंस यहाँ पर दिखी है, जो कि दोस्तों यहाँ पर रेजिस्टेंस का नंबर है 47 ओम्स, क्योंकि ये जो रेजिस्टेंस के पास लगी होती है आउटपुट में, ये दोस्तों 47 ओम्स की रेजिस्टेंस रहती है। तो हमें यहाँ पर 47 ओम्स की जो रेजिस्टेंस है वो दोस्तों यहाँ पर हमें हटा के और इसे चेक चेक के दोस्तों, क्योंकि ये एक लेग जो है इसकी गल रही है। आपको मैं दिखा दूं, यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं हमने ये बिल्कुल हटा दिया। और नंबर दोस्तों इसका 47 ओम्स। अगर आपको याद नहीं है तो मैंने आपको बता दिया, आप इसकी जगह 47 ओम्स की रेजिस्टेंस लगा सकते हो, वैसे भी उसका नंबर है 47 ओम्स। ठीक है दोस्तों, तो फिलहाल दोस्तों हमने वहाँ पर रेजिस्टेंस की जो यहाँ पर सफाई करनी है और प्रिंट ना फटे इस वजह से। ठीक है दोस्तों, इसे जल्दी से लगाने की कोशिश करेंगे और दूसरी नई जो होती है रेजिस्टेंस 47 ओम्स की वही लगाएंगे इसकी जगह। ठीक है, तो फिलहाल दोस्तों यहाँ से हमने सापा करनी है। और दोस्तों ये नहीं है कि फॉल्ट आपका या रेजिस्टेंस हो या आपका ट्रांजिस्टर से हो, फॉल्ट कुछ भी हो सकता है। आपको क्लियर करना आना चाहिए, और वो भी ट्रांजिस्टर के उससे। तो फिलहाल यहाँ पर दोस्तों देखना होगा हमें। ठीक है, इसे 47 ओम्स के रेजिस्टेंस को लगा देते हैं, हमने हटाई थी जैसे कि। फिलहाल मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ।
तो यहाँ पर दोस्तों लगा दिया रेजिस्टेंस और इसमें सोल्डिंग कर देते हैं। ठीक है, तो जल्दी से इसमें सोल्डिंग करते हैं और फिलहाल दोस्तों इसे लगाने की कोशिश करेंगे यहाँ पर, क्योंकि प्रिंट यहाँ पर दोस्तों अच्छी तरह से सफा नहीं हुए, तो इस वजह से दोस्तों सबसे पहले प्रिंट सफा करना होगा, क्योंकि प्रिंट फट जाते हैं अगर ऐसे लगा देते हो तो आप। अगर दोस्तों हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है। साथ में बेल आइकन प्रेस कर लेना, जिससे कि दोस्तों आपको इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड न्यू वीडियो मिलती रहे डेली। तो फिलहाल दोस्तों यहाँ से हमें रेजिस्टेंस को लगा के चेक करना होगा कि हमारी आवाज़ क्लियर हुई है या नहीं हुई है। ठीक है दोस्तों, अभी मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। और अगर ये वाली प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा वैसे तो देखने को मिल जाती है कि आवाज़ दोस्तों दिक्कत कर रही है, जैसे भर भर करती है आवाज़, जैसे अभी मैंने आपको दिखाया था। तो फिलहाल दोस्तों इस कंडीशन में आपको ये ग्रीन वाली जो रेजिस्टेंस देखी थी अभी 5 वाट की, जो मैंने चेक कराई थी, उस कंडीशन में आपको ये चेक करनी है। ठीक है, अगर दोस्तों ये भी ठीक है, फिर आपको कोई रेजिस्टेंस देख लेनी है, जैसे मैंने अभी आपको दिखाई थी रेजिस्टेंस भी। तो यहाँ पर रेजिस्टेंस चेक करनी है, और रेजिस्टेंस के बाद ये वाली जो रेजिस्टेंस है इनकी भी आपको देख लेना है कि कोई जंग तो नहीं खा रही है। ठीक है, क्योंकि पुरानी प्लेट होने की वजह से दोस्तों ये टूट जाती है। तो यहाँ पर अभी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ ऐसे ही। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने इसे लगा दिया रेजिस्टेंस को, और अब हम यहाँ पर फाइनली चेक करेंगे यहाँ पर हमारी आवाज़ बिल्कुल आई है या नहीं आई है। तो सबसे पहले हमने दोस्तों इसे बिल्कुल यानी कि लगा के प्लेट को, अपनी पीसीबी को, जो बोर्ड होता है 3055 वाला, इसे लगाने के बाद जब आपको चेक करनी है। अब मैंने दोस्तों आपके सामने चला दिया है। अब फिलहाल आपको मैं वायर भी लगा के दिखा देता हूँ। यहाँ से आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छी तरह से चल चुका है। अब मैं दोस्तों आपको वायर लगा के यहाँ पर दिखाऊंगा। तो मैंने यहाँ से वायर लिया, पहले यहाँ पर चेक करते हैं। अभी मैं दिखाऊंगा आपको, अभी यहाँ पर नहीं चल रहा है। तो अभी फ़िलहाल मैं दोस्तों अभी आपको सॉन्ग चला के दिखा देता हूँ। ठीक है दोस्तों, अभी आप देख लेना, यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर। ठीक है, अभी फ़िलहाल अभी भी वही आवाज़ है। ठीक है दोस्तों, आपने देख लिया, अभी भी वही आवाज़ है। तो दोस्तों अभी भी ये वाली प्रॉब्लम ठीक नहीं हुई है। तो यानी कि हमने रेजिस्टेंस भी चेंज की और फिर भी हमारी ये आवाज़ दोस्तों ठीक नहीं हुई। तो अब दोस्तों क्या करना होगा, ये हमने यहाँ पर कैमरा सेट किया और यहाँ रेजिस्टेंस है। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो रेजिस्टेंस है यहाँ पर हमें सोल्डिंग करनी है। यहाँ पर हिल रही है ये, ठीक है, प्रिंट जो होता है यहाँ से बिल्कुल हट चुका है। तो यहाँ पर दोस्तों सोल्डिंग करके दोबारा से यहाँ पर ट्राई करते हैं, क्या पता चल जाए, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों सोल्डिंग बिल्कुल हट चुकी है इसकी, जो ग्रीन वाली रेजिस्टेंस रहती है 5 वाट में और 10 वाट में, ये वाली 10 वाट में और कोई कोई 5 वाट में होती है। तो फिलहाल दोस्तों हमने यहाँ पर सोल्डिंग कर दी, फिर से चला के देखते हैं। वायर हमने अलग कर रखा है और दोबारा से मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। सॉन्ग प्ले किया और एक बार मैं चला के दिखा देता हूँ जिधर साइड खराब थी। देख सकते हैं दोस्तों बिल्कुल अच्छी तरह से चल चुकी है। दूसरी साइड देख लीजिए, दूसरी साइड दिखा देता हूँ, जिधर हमारी ख़राब थी उधर दिखा देते हैं। ठीक है दोस्तों, बिल्कुल अच्छी तरह से चल चुकी है। तो आई होप गाइस आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम, जय हिंद।